अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू द चैनल फ्राम जाफ़र एक्सप्रेस। तो इसी वीडियो के पार्ट 1 में हमने ट्रैवलिंग की थी गुजरांवाला तक, और गुजरांवाला से ट्रेन हमारी कोई 5 से 7 मिनट रुकने के बाद डिपार्ट कर चुकी है। और अभी हम मोड़ एमनाबाद के करीब पहुंचे हुए हैं, और यहाँ पे ऐसे ट्रेन स्लो हो गई है और ऐसे लगता है कि यहाँ पे भी कोई क्रॉसिंग होगी, क्योंकि ये रूट आजकल काफ़ी बिज़ी जा रहा है। जो फैसलाबाद रूट की ट्रेन हैं, सैलाब की वजह से फैसलाबाद साइड पे डाकखाना के करीब जो रेलवे ट्रैक है वो काफ़ी ज़्यादा मुतासर हुआ है, जिसकी वजह से ट्रेन जो हैं ज़्यादातर जो फैसलाबाद रूट की तकरीबन तमाम ट्रेन वो वाया लाहौर और साहिवाल कराची जा रही हैं। वीराबाद से सीधा लाहौर निकल जाती हैं और फिर आगे वाया साहिवाल, खानेवाल और कराची की तरफ निकल जाती हैं। तो मोड़ एमनाबाद रेलवे स्टेशन, और ये सामने बड़ा सा गोदाम है किसी फैक्ट्री का। आई थिंक कोई फर्टिलाइज़र फैक्ट्री है, मुझे इसका नाम वैसे कंफर्म नहीं। तो ट्रेन के मोड से तो ऐसे लगता है कि यहाँ पे क्रॉस कोई नहीं है। वैसे ही किसी टेक्निकल इशू की वजह से ट्रेन को जो है वो लूप लाइन से गुजारा जा रहा है, और ट्रेन काफ़ी स्लो हो गई थी। अच्छा, यहाँ पे जो है ना वो पानी का इशू है काफ़ी ट्रेन के अंदर, क्योंकि वज़ीराबाद से जब मैं बैठा हूँ मैंने सोचा मैं ट्रेन में से पानी ले लूँगा। गर्मी काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन पानी जो है ना वो नहीं, ट्रेन के अंदर कोई वेंडर नज़र नहीं आया अभी तक। तो यहाँ मैंने कोशिश की चलें गुजरांवाला से लेते हैं। कोच हमारी काफ़ी पीछे थी, तो बस वो वहाँ पे भी नहीं उतरे। तो इसी उम्मीद पे कि कोई वेंडर आ जाएगा तो अंदर से पानी ख़रीद देंगे। तो अब अभी तक तो कोई वेंडर आया नहीं है। यहाँ पे ट्रेन स्लो हुई थी, तो यहाँ पे भी कोई इर्द गिर्द खैर ऐसी शॉप नज़र नहीं आई। तो चलें अंदर चलते हैं अपनी सीट पे। तो लें जी, ट्रेन ने पकड़ ली है यहाँ पे स्पीडें, और तकरीबन 104 की स्पीड पे हम सादो की रेलवे स्टेशन को पास थ्रू कर चुके हैं। तो अभी मरीद के रेलवे स्टेशन पे ये खड़ी है मिल्लत एक्सप्रेस हमें रास्ता देने के लिए, और ये भी फैसलाबाद रूट की ट्रेन है, और ये वीराबाद से अब सीधा लाहौर जाएगी, और लाहौर से वाया साहिवाल, खानेवाल, कराची निकल जाएगी। तकरीबन खाली पड़ी है ट्रेन, क्योंकि ये ट्रेन जो है वो लाला मूसा से निकलती है कराची के लिए। तो ज़्यादातर पैसेंजर इसको पड़ता है मलकवाल साइड, सरगोदा, और फिर इसी तरह शाहीनाबाद, और फिर ये वाया खानेवाल, मुल्तान, कराची के लिए निकल जाती है। और ये भाई साहब भी हमारे साथ सफ़र कर रहे हैं, और इन्होंने हमें ज्वाइन किया है गुजरांवाला से।
और अभी इस वक्त ट्रेन हमारी पास थ्रू हो रही है कालाशाकाकू रेलवे स्टेशन। इस साइड का प्लेटफार्म तकरीबन सारा झाड़ियों की नज़र हो चुका है। ये सामने कालाशाकाकू का बोर्ड भी लगा है और लोग जो हैं दरख्तों के साए तले बैठ के गपशप लगा रहे हैं। तो ज़ाहिर बात है, जब कोई ट्रेनें नहीं होनी रेलवे स्टेशन पे, फिर लोगों के लिए ये एक जो है वो आप कह लें कि पार्क का काम भी करते हैं। लोग आते हैं, दरख्त की ठंडी छाँव में बैठते हैं, गपशप लगाते हैं और रेल फैनिंग करते हैं और फिर वापस कारों को निकल जाते हैं। और ये देखें इस एरिया की हरियाली, पंजाब की यही तो शान है यार। जहाँ भी आप देखें हर तरफ आपको हरियाली ही हरियाली नज़र आएगी। तो चलें जी, शाहदरा के बिल्कुल करीब पहुंच चुके हैं हम। और शाहदरा के करीब आते ही इस साइड पे हमारे साथ साथ ये जो ट्रैक चल रहा है, ये वज़ीराबाद, नारोवाल, सियालकोट, लाहौर ब्रांच लाइन है। और इसी ट्रैक के जिस ट्रैक पे हमारी ट्रेन चल रही है, इसके दूसरी तरफ जो है वो फैसलाबाद से आने वाली ब्रांच लाइन मिलती है शाहदरा जंक्शन के ऊपर। यहाँ से शाहदरा जंक्शन से 3 शहरों की तरफ ट्रैक निकलता है। लाहौर से आकर ट्रेन जो है यहाँ से डाइवर्ट कर जाती है फैसलाबाद की तरफ, और जो रावलपिंडी जाने वाली हैं वो सीधा रावलपिंडी चली जाती हैं, और जो नारोवाल जाने वाली ट्रेन है वो डाइवर्ट हो जाती हैं इस ट्रैक पे, ये जो आप साथ साथ चलता देख रहे हैं। तो इस ट्रैक पे चलने वाली जो ट्रेनें हैं उनमें सियालकोट एक्सप्रेस, अल्लामा इकबाल एक्सप्रेस और इसके साथ फैज़ अहमद फैज़ पैसेंजर, नारोवाल पैसेंजर और लसानी एक्सप्रेस जो लाहौर से सियालकोट तक जाती हैं। तो इस ट्रैक पर जो लाहौर से सियालकोट तक जाने वाली ट्रेन में है अल्लामा इकबाल एक्सप्रेस 9 अप 10 डाउन, और इसके अलावा 171 अप 172 डाउन सियालकोट एक्सप्रेस और लसानी एक्सप्रेस, जिसको बाबू ट्रेन भी कहते हैं। पुराने वक्तों में इसका नाम बाबू ट्रेन हुआ करता था। तो यहाँ से इस वक्त हम पास थ्रू करेंगे शाहदरा जंक्शन को, नॉन स्टॉप गुजरेंगे यहाँ पे। और ये ट्रेन का खूबसूरत कर्व देखें आप।
चलें जी, ट्रेन अब हमारी ड्राई रावी को क्रॉस कर रही है। कुछ दिन पहले ड्राई रावी में बहुत शदीद किस्म का सैलाबी सूरत हाल थी, सैलाबी कैफियत थी। पानी अभी भी है लेकिन पानी का लेवल काफ़ी कम हो चुका है। अभी फ़्लो तेज़ है लेकिन लेवल कम हो चुका है। तो ये जो काला काला पानी आ रहा है ना इधर से, ये सारे लाहौर के गंदे नालों का पानी रावी में फेंका जा रहा है। इस वक्त ट्रेन हमारी पास थ्रू हो रही है बदामी बाग रेलवे स्टेशन पे, और यहाँ से ही पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों में जो माल गाड़ियाँ तैयार होकर निकलती हैं, जिसमें सुपर पार्सल ट्रेन भी है, उसके सारे सामान की यहाँ पे लोडिंग और अनलोडिंग होती है। और पाकिस्तान रेलवे का बहुत बड़ा गोदाम है यहाँ पे, जहाँ से ये सामान जो है माल गाड़ियों पे लोड और अनलोड होता है और मुल्क के मुख्तलिफ़ हिस्सों में इसकी तरसील की जाती है। बदामी बाग पे पैसेंजर ट्रेन की रुके ना रुके, लेकिन माल गाड़ियाँ ज़रूर रुकती हैं। और ये सामने भी एक सुपर पार्सल ट्रेन जो कि तैयार हो रही है, जिससे कुछ डिब्बों में से सामान अनलोड हो रहा है और कुछ में लोडिंग हो रही है। चलें जी, ट्रेन हमारी लाहौर जंक्शन रेलवे स्टेशन पे अप्रोच कर चुकी है और 4 नंबर प्लेटफार्म पे लिया जा रहा है ट्रेन को।
चलें जी, जाफ़र एक्सप्रेस तो पहुंच चुकी है लाहौर जंक्शन पे और यहाँ पे ट्रेन करेगी स्टॉप कोई 25 से 30 मिनट। कुछ कोचेज़ इसमें ऐड होंगी, इसके बाद फिर रवाना हो जाएगी आगे जैकबाबाद के लिए। ये ट्रेन आजकल जैकबाबाद तक चल रही है, पहले तो कोयटा तक जाती थी लेकिन कुछ सिक्योरिटी रीज़न्स की वजह से ये ट्रेन अभी जो है वो इसका रूट जो है वो सिर्फ जैकबाबाद तक है। जी, लाहौर जंक्शन से ये एक ट्रेन अभी रवाना हो रही है और ये भी सिस्टर ट्रेन है जाफ़र एक्सप्रेस की, यानी ये 39 अब जाफ़र एक्सप्रेस जो कि जैकबाबाद से निकली हुई है कल की और रावलपिंडी के लिए रवाना हो रही है अभी। तो फाइनली आज की वीडियो यहाँ पे करते हैं ख़त्म। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।